एकीकडे यवतमाळ जिल्हाधिकारी अमोल येडके यांनी मान्सून पूर्व तयारी व नदी नाले स्वच्छ करण्याचे आदेश संपूर्ण तालुक्याला दिलेले असताना नगर परिषद मात्र याबाबत उदासीन दिसून येत आहे अरुणावती नदी पात्रातील घाण व झालेले बिकट अवस्था पाहता अरुणावती कधी स्वच्छ करणार अशी मागणी या भागातील ज्येष्ठ पत्रकार रफिक सरकार यांच्या नेतृत्वात ब्रह्मगुप्ता रंजित श्रीवास अमित मलनास मुबारक मलनास, माता माताबदल श्रीवास युनुस मलनास गॅसोद्दीन मलनास शिवशंकर श्रीवास व वा नदीकाठी वास्तव्य असणाऱ्या असंख्य नागरिकांनी माता भगिनींनी केली आहे आर्णी पोलीस स्टेशन समोरून अंतरगाव कुर्रा केळवण व शेती शिवारात जाण्यासाठी नदीत लहान पूल बनविण्यात आला आहे मागील पावसाळ्यात नदीला असलेल्या पुरात वाहून आलेले खोड व कचरा एक वर्ष उलटून अजूनही या पुलात तसेच अडकून या आहे यामुळे यावर्षी पूर आल्यास पाण्याचा प्रभाव प्रभावित होऊन नदीकाठच्या घरात पुराचे पाणी शिरवून नुकसान होण्याची शक्यता नाकारता येत नाही याशिवाय नदीपात्रात वाढलेले मोठे मोठे झाडे झुडपे कचरा गवत मोठे मोठे गोटे साफ करणे व योग्य विल्हेवाट लावणे खूपच आवश्यक झाले आहे झाडाझुपातून मोठे मोठे साप व इतर घातक सरपटणारे जीव घरात येत असल्याने नागरिकांच्या जीवित्वाचा प्रश्न तसेच पसरल्याने आरोग्याचा प्रश्न निर्माण झाला आहे नदीपातात वाढलेल्या खड्ड्यांमुळे व वा पुराच्या पाण्यामुळे नदीचे काठ खरडून माती वाहून जात आहे त्यामुळे नदीकाठच्या घरांना व त्यांमध्ये राहणाऱ्या परिवारांना धोका निर्माण झाला आहे यासाठी दरगा जवडील पुल ते पाच पांडव टेकडी पर्यंत पिंचिंग करण्यात यावी अशी मागणी सुद्धा यानमधून केली जात आहे यो नदी खोड अभी तक गरसा के खोडे पूर अभी तक सफाई करे नगर परिषद उदासीन बैठ सब और वो पायरा देखो नदी के पायरा आज तक किसी ने बोलना इसके साल से बनाया वाली पायरा बुझ गई नाला खराब हो के वो नदी के पास के गांव में का पानी आता पूरा घर में जाता लोगों के जो पूरे झाड़ बढ़ गए सांप बिच्छू का डर है बीमारी का डर है या ऐसे गोटे गोटे सब बड़े बड़े गोटे ये गोटे जे सी पी से कार्यशुआ निकलते नहीं वो जे सी पी लाके पूर्ण करना पड़ता है नगर परिषद वाले कुछ करते नहीं हैं ऐसी मांगने हैं गाँव करी के हमारे सब लोगों की इस तरह से पुल सफा रहा है पानी कपड़े गोटे सफा रहा है तो पानी सीधा सीधा निकल जाता है जिला अधिकारी का आदेश है कि भाई पूल के ठिकान के नदी को साफ सफाई रखो चार पाँच दिन पहले पेपर में भी आया जिलाधिकारी का स्टेटमेंट कि भाई नदी सफा करो नाले सफा करो उस पर कोई ख्याल नहीं नगर परिषद का उनके पायमल ली हो आदेश की ये कृपा करके अब ये नगर परिषद ने ध्यान देना होना जे सी पी ये काम होता नहीं अब ये चार एक दिन में काम नहीं होता ये सात आठ दिन लगते हैं ये बड़े पुल के पास से लेके तो ये खराड़ पेंट तक पूरा सफ़ा करना पड़ता ये थो, थोड़ा सा सफ़ा करने से नहीं होते रहता ये गट तो पूरे घर लगे वाले सब दिखते बाद में सेफ सफ़ा करे तो जे से बड़े बड़े झाड़ हो गए वो ये गोटे एक तरफ लगाओ और झाड़ झार दो सब नीचे के नीचे खींच के ऐसी मांगनी है गाँव करे कि हम सब की तो पुल भी सफ़ा हो जाए तो इन पुल के अंदर से फिर पानी सीधा सीधा निकल जाए ये नदी इतनी ख़राब हो गई पूरी ठीक है झाड़ झुड़ू बिचे हो गए क्या हमारे घर में रोज साफ बिछू आते बड़े बड़े धामे ना आते और ये कुछ साफ सफाई नहीं नदी में जो घास की तला होगा ये सब कितना बड़ा बड़ा ये होगा चिंगाना ये नदी में गोटे काटे ऐसे खुले हो गए रेती के बड़े बड़े गड्ढे हो गए इसमें बच्चे जाके गिर जाने के ये पुल को लाके कितने बड़े बड़े लकड़े आटके वाले है ये काले नहीं लकड़े अभी तक हाँ जो ना इताड़े बड़े बड़े साफ आ रहे हैं नदी के कट पे रहते सब हाँ बहुत तकलीफ है हमारे को सांपों की इसकी उसकी रस्ते की तकलीफ बरसात में जाती नहीं आता हमारे खेत में ये पानी रस्ते से हमारे को बना के देते बोले वो रास्ता भी नहीं बना है हमारे वाला हमारे मांग मांगनी क्या है नदी हमारी नदी ये साफ़ होना पूरी बस ये झाड़ झूड़ पूरे निकाल देना नगर परिषद सफा कर देना गोटे okay. घाटे सब निकाल के हमारे को क्लियर करके देना जब से धरन बना तब से ये नदी इतनी खराब हो गई कि साफ बिच्छू पानी पौध का इतना डर है कि कुछ हम बता नहीं सकते और दूसरी बात ये न, नाली नगर परिषद नाली की साफ सफाई भी, भी नहीं करती इसलिए उनको बोलो तो ऊपर के ऊपर निकालते और सब चल, चले जाते नदी के किनारे असंख्य लोग रहते सबको साफ बिच्छू पानी का इसका उसका सबका डर है और ये कोई इससे कोई नेता ख्याल नहीं करता ना कोई नगर परिषद वाले का ख्याल नहीं करते ना पहले नदी कैसी थी ना पहले नदी अच्छी थी अब ये धरण बनने से सब एकदम खराब हो गई क्या हुआ ये सब झाड़ झुड़ू ये वो सब हो गए और ये कभी बरसात पानी में पूर्व पानी आया तो हमारे बाल बच्चों को जीव हानि का धोखा है हमारी मांग ये है कि नदी एकदम साफ़ होना और ये नाली गिरी बराबर बनाने को होना ये यहाँ जो भी चुन के आता वो नाली वगैरह कुछ बनाता नहीं खाली देखता और देख के चले जाता तो भी और ये पूरा पायरा सफा करने को होना ये सब यहाँ बहुत सी गंदगी आ गई है और ये गंदगी से बारिश में कौन सी बीमारी आएंगी इसका कुछ हम बता नहीं सकते ट्रैफिक सरकार विदर्भ न्यूज़ आर्नी